20 रुपए की ये चीज करोड़ों रुपए की एक एरोप्लेन को तोड़ सकता है। जी मैं थर्मोमीटर की बात कर रहा हूँ। ये छोटी सी चीज के अंदर होती है खतरनाक लिक्विड मरकरी, जो कि एल्युमिनियम की सबसे बड़ी दुश्मन है। और जाहिर सी बात तुमको पता होगी कि एरोप्लेन की बॉडी एल्युमिनियम मेटल से बनाई जाती है। अगर मरकरी की एक बूंद एल्युमिनियम के ऊपर गिरती है तो पूरे प्लेन को कुछ मिनट में ही क्रैश करा सकती है। और ये चीज इतनी खतरनाक है कि एरोप्लेन के अंदर थर्मोमीटर लाना साफ मना है और इसे बैन भी किया गया है। और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बाद में पक्का काम आएगा।